शुरू के तीर्थम देव गणेश बनाऊं साइक मात भवानी है। इराक और कोई देश की सुनियो एक कहानी है। बिट्टो पावर भी फल कर देने बात एक नहीं मानी है। दुर्योधन का दूजा भाई सुदाम सर अभिमानी है। अमेरिका से गई अकड़ करके कर ली युद्ध की तैयारी है। बहुराष्ट्रीय सेना जागे होगी इकट्ठी सारी है। अठू भैर गड़ागड़ माची होगी है। बमबारी है बिजली गुला नियारा साजा वही कोला कल भारी है। मरिया बहुत निर्दोष नागरिक कैसी अत्याचारी है। खाद्य पदार्थ मिला नहीं दुखी नर नारी है। तेल को हम आग लगाई फैलाई बीमारी है। कर्मयोग का लेख लिखा भोगेबा जनता सारी है। उजड़ी जनता फेर बसाओ वो भी अर्ज हमारी है। छोड़ को इसको सिंधी करना इसमें भली तुम्हारी है। और रूस कहने माने जमीन पर जंग की तैयारी है। दोनों सैन्य डटकी जमीन लिया मोर्चा भारी है। तोपों का तरनाट उबड़ा युद्ध रात और दिन जारी है। फौज इराकी वापिस उड़गी होगी हार करारी है। कोई देश आजाद हो गया वही जयकारी है। रे बहुराष्ट्रीय सेना जीती फौज इराकी हारी है। समय समय की बात जगत में समय बड़ा बलकारी है। हार जीत में गणे सम ढूंढी मन में मिली बारी बारी है। लेख लिखा टड़ेगो नहीं कर्माई गत न्यारी है। 2047 सम्मत विक्रमी जारी है। फागण मास उजाल पंख तेरस मंगलवारी है। बड़े बड़े भूपा घमड़ खोदिया कुदर लीला थारी है। गांव दूध व मीठा गई चूरू तहसीलवा हमारी है। गिद्दा राम ने साखी जोड़ी कई हकीकत सारी है।